हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं फिर से मिलने आ गई आप सबसे और एक रिक्वेस्टेड वीडियो के साथ। मुझे एक फ्रेंड ने रिक्वेस्ट किए थे कि आप भी एक चैलेंज लीजिए, स्नीजिंग चैलेंज का। तो मैंने सोचा मैं भी करके देखती हूँ, आई होप कर पाती हूँ कि नहीं, पता नहीं। फर्स्ट टाइम आई हूँ और कोशिश करूँगी करने की। तो देखते हैं क्या होता है। आप लोग सपोर्ट कीजिएगा, चाहे जैसा भी बने। प्लीज़ पूरा देखिएगा। देखती हूँ ठीक आती है कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। दो चीज़ों से स्लीजिंग करने की कोशिश करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, एक मैंने कॉटन बड लिया है, लेकिन मैं 3-4 रख ली हूँ, पता नहीं आए ना आए कुछ भी हो सकता है। ये है एक पेपर, तो मैं इससे भी ट्राई करके देखती हूँ होता है कि नहीं, पता नहीं। मुझे भी जल्दी छींकनी आती है, तो मैंने भी एक्सेप्ट किया है ये चैलेंज। तो ये देखिए, एक हैंकी रखी हूँ, आएगा तब काम आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड, और देखते हैं क्या होता है। देखिए, एंजॉय कीजिए। पानी तो आ गया आँख से, बट छींक नहीं आई। फिर से ट्राई करती हूँ। मैंने बताया था मुझे जल्दी छींक नहीं आती है। तो देखती हूँ, मैं दूसरी तरफ से करके देख रही हूँ अब। अरे, इतनी जोर वाली छींक आई है, आंखों से भी पानी आ गया। तो आ तो गया है, अब इस नाक में देखती हूँ करके, पता नहीं होना चाहिए। तो ट्राई करती हूँ। आंखों में पानी आ गया। मैं दूसरी तरफ से करती हूँ अभी। बहुत मुश्किल है, बट आँख में पानी आ जाता है बहुत। सुर भी होता है, बट आता नहीं है। तो मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी फ्रेंड। अब मैं एक बार इससे ट्राई कर लेती हूँ। इसे मैंने पेपर को रोल कर लिया है। अब देखती हूँ ट्राई करके क्या होता है। नाक में पानी तो आ गए, बट ठीक नहीं है। एक और छिका दे बस। मुझे जल्दी ठीक नहीं आती है, तो वही से अभी थोड़ा कट कर दी हूँ और फिर से इस नाक में ट्राई करती हूँ लास्ट बार। देखती हूँ होता है कि नहीं। और ये मेरा लास्ट है। नहीं हो रहा फ्रेंड, आँख में, नाक में पानी आ गया है। एक बार और ट्राई कर लेती हूँ आप लोग के लिए, बस एक और छींक आ जाए। अगर नहीं आया तो सॉरी, बस मैं एक्सेप्ट की और पूरा करने की कोशिश की हूँ। तो ये रहा मेरा लास्ट चांस, क्योंकि आँख से पानी बहुत आ रहे हैं। तो देखिए, लास्ट करके देखती हूँ। कुछ नहीं हुआ।
एक बार और इससे ट्राई कर लेती हूँ। आ गई छींक फाइनली। नाक से पानी भी आ गया, सर्दी नहीं होते हुए नाक में पानी आ जाती है। तो ये था मेरा लास्ट छींक आने का, करने का। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। थैंक यू सो मच देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा, और कुछ भी चैलेंज दे सकते हो, देखती हूँ कर पाती हूँ कि नहीं। तो तब तक के लिए बाय। थैंक यू सो मच फ्रेंड, थैंक यू, बाय बाय। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रेसिपी। कुछ भी हो सकता है, तो एंजॉय कीजिएगा ये वीडियो को। तब तक के लिए बाय।